रघुवीर गांव में अपने परिवार के साथ रहता था। वह गांव का एक साधारण किसान था। एक दिन गांव के पास स्थित पुराने हवेली से एक रहस्यमयी आवाज सुनाई देने लगी। यह आवाज हर रात गूंजती थी और लोगों में भय का माहौल बन गया था। हवेली वर्षों से खाली पड़ी थी और उसके बारे में कई भूत प्रेत की कहानियां प्रचलित थीं। रघुवीर की उत्सुकता बढ़ गई। उसने ठान लिया कि वह इस रहस्य का पता लगाएगा। एक अंधेरी रात, जब पूरा गांव सो रहा था, रघुवीर हवेली की ओर चल पड़ा। हवेली तक पहुंचते ही उसने देखा कि वहां का माहौल कितना सन्नाटा भरा और डरावना था। हवेली के बाहर एक पुराना घड़ी टॉवर था, जो आधी रात को गूंजता था। रघुवीर ने घड़ी की तरफ देखा और हवेली के अंदर दाखिल हो गया। हवेली में दाखिल होते ही उसे एक हल्की सी आवाज सुनाई दी। वह आवाज जैसे किसी के फुसफुसाने की तरह थी। रघुवीर ने अपनी टॉर्च जलाई और धीरे धीरे आगे बढ़ा। हर कदम पर उसे ऐसा लगता था कि कोई उसे देख रहा है। अचानक एक दरवाजा बंद हो गया। रघुवीर चौंक गया, पर उसने हिम्मत नहीं हारी। हवेली के अंदर उसने दीवारों पर कुछ अजीब से निशान देखे। उन निशानों का पैटर्न बहुत जटिल था, जैसे कोई कोड हो। रघुवीर ने सोचा, शायद ये किसी रहस्य की ओर इशारा कर रहे हैं। उसने अपने दिमाग का उपयोग किया और उन निशानों को ध्यान से देखने लगा। तभी हवेली में फिर से एक आवाज गूंजी, जो सच की तलाश में है वही आगे बढ़ेगा। यह आवाज एक पुरानी फोटोग्राफ के पीछे से आई थी। रघुवीर ने फोटोग्राफ को हटाया तो देखा कि वहां एक गुप्त द्वार था। वह द्वार धीरे धीरे खुला और अंदर से एक ठंडी हवा का झोंका आया। रघुवीर ने गुप्त द्वार के अंदर कदम रखा। अंदर का माहौल और भी रहस्यमय था। वहां एक छोटा सा कमरा था, जिसमें एक मेज पर पुरानी किताबें और दस्तावेज बिखरे हुए थे। कमरे के बीचों बीच एक बड़ा सा आईना था। रघुवीर ने आईने की ओर देखा और उसे एक चमकदार बिंदु दिखा। जैसे ही उसने उस बिंदु को छुआ, एक जोरदार आवाज आई, तुम सच के बहुत करीब हो। रघुवीर घबरा गया, लेकिन उसने अपने साहस को बनाए रखा। उसने किताबों को खोजना शुरू किया और पाया कि उन किताबों में हवेली के इतिहास और उसके मालिकों के बारे में जानकारी थी। किताबों में एक कहानी थी कि हवेली के अंतिम मालिक, राजा विक्रम, ने अपनी मौत से पहले एक गुप्त खजाना छुपाया था। वह खजाना केवल एक सच्चे और साहसी व्यक्ति को मिल सकता था। रघुवीर ने सोचा, क्या यह वही खजाना है जिसकी चर्चा है? उसने ध्यान से दस्तावेजों को पढ़ा और पाया कि खजाने का रास्ता आईने के पीछे छुपा था। रघुवीर ने आईने के पीछे देखा और उसे एक गुप्त सुरंग मिली। वह सुरंग अंधेरी और संकरी थी। रघुवीर ने अपने दिल को मजबूत किया और उस सुरंग में प्रवेश किया। सुरंग के अंत में उसे एक बड़ा सा दरवाजा मिला, जिस पर एक पहेली लिखी थी। पहेली को सुलझाने पर ही दरवाजा खुल सकता था। रघुवीर ने पहेली को ध्यान से पढ़ा। जो देखता है पर देख नहीं पाता, वही सच को उजागर कर सकता है। उसने कुछ देर सोचा और फिर जवाब दिया। आंखें। दरवाजा अचानक खुल गया और रघुवीर के सामने एक चमकदार कमरा था। उस कमरे में एक बड़ा सा तिजोरी था, जिसमें बहुत सारे सोने और हीरे थे। रघुवीर ने देखा कि वहां एक संदेश भी था, ये खजाना तुम्हारा है, क्योंकि तुमने सच्चाई और साहस का प्रमाण दिया है। इसका उपयोग सही कामों के लिए करना। रघुवीर ने खजाने का एक हिस्सा लिया और हवेली से बाहर आ गया। गांव लौटते ही रघुवीर ने सबको अपनी कहानी सुनाई। वह खजाने से प्राप्त धन का उपयोग गांव के विकास और गरीबों की मदद के लिए करने का संकल्प लिया। उसके साहस और ईमानदारी की प्रशंसा गांव वालों ने की। रघुवीर ने समझा कि सच्चाई की खोज में डर को पार करना ही सबसे बड़ा साहस है। नैतिक सच्चाई की खोज में साहस और ईमानदारी की आवश्यकता होती है।
जो सच्चाई के मार्ग पर चलता है वही वास्तविक खजाना पा सकता है। सच्चाई और न्याय के मार्ग पर चलने से ही जीवन में सच्ची सफलता मिलती है।